क्या आपको पता है कि हमें हिचकी क्यों आती है? आइए जानते हैं। हमें हिचकी हमारी मांसपेशी डायफ्राम जो कि हमारी छाती को पेट से जोड़ती है, इसके अचानक सिकुड़ने के कारण आती है। इसके सिकुड़ने पे आवाज़ उत्पन्न होती है जिसके कारण हमें हिचकी आती है। हिचकी आने के कई कारण हैं जैसे जल्दी खाना या जल्दी पानी पीना, मसालेदार खाना खाना या फिर हमें टेंशन के कारण भी हिचकियाँ आती हैं। क्या आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जिसकी मुद्रा प्लास्टिक की बनी हुई है? आप सभी ने कोको कोला तो पी ही होगी, लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि क्यूबा और नॉर्थ कोरिया में कोक बैन है?